हेलो फ्रेंड्स, शॉटगन की नई वीडियो में आपका स्वागत है। और आज हम शॉटगन की कुछ सेफ्टी के बारे में बात करेंगे। और जैसे कि पिछले वीडियो में आपने देखा था, मेरा कारतूस मिस फायर हुआ था। तो आज और कुछ लोगों ने कमेंट्स डाले थे कि मिस फायर में गन को 30 सेकंड तक सेफ पोजीशन में पकड़ के रखना चाहिए, क्योंकि वो फायर हो सकती है। तो आज उसी पे डिस्कशन करेंगे, हम उसी के बारे में बात करेंगे। तो जब एमनिशन को, किसी भी कारतूस को गन के अंदर डालते हैं और ये निकाल दिया मैंने, और फायर करते हैं, तो जो कुछ पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं वो क्या क्या हैं। जैसे मेरे हिसाब से 3 पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। नंबर 1, कारतूस फायर होगा, एमनिशन फायर होगा, गोली चलेगी। नंबर 2, फायर नहीं होगा, जैसे कि पिछले वीडियो में मेरे साथ हुआ था। और जो अगर फायर नहीं होगा तो उसको बोला जाएगा एक मिस फायर। और उसमें एक कैटेगरी और है जिसको बोलते हैं हैंग फायर, और एक और है जिसको बोलते हैं स्क्विब लोड। तो मिस फायर तो उस दिन मेरे साथ हुआ था कि मिस फायर में क्या होता है कि गन की पिन, फायरिंग पिन टकराएगा कैप से जाकर, जिसको हम टोपी या प्रकशन कैप जो भी बोलते हैं इसको। यहां पे जैसे इसमें टकराया हुआ है, ये इसमें निशान बना है फायरिंग पिन से। इसके 2 बार मेरे से मिस फायर हुआ है। 2-3 बार मैं इस कारतूस को ट्राई कर चुका हूं, यह मिस फायर हुआ है। मैं जानता हूं कि इसका मिस फायर होना था। तो अगर मिस फायर होता है उस स्थिति में, जैसे कि अभी मैंने कारतूस नहीं डाला है, मिस फायर में क्या होगा, ये आवाज आएगी इसके टकराने की फायरिंग पिन के, लेकिन कारतूस फटेगा नहीं। तो उस पोजीशन में एक्सपर्ट कहते हैं कि गन को 30 सेकंड तक उसी पोजीशन में रखना चाहिए जिस पोजीशन में फायर कर रहे हैं, लगभग 30 सेकंड। मन में गिन लें, गिनती गिन लें, और फिर उसको डाउन करके इस पोजीशन में पकड़ सकते हैं। 30 सेकंड्स हो जाते हैं तो फिर इसको खोलना जब है आपने, तो अपने से दूर, ताकि ये जो कारतूस निकल के जाए तो ये दूर गिरे जाके। और फिर उस कारतूस को थोड़ी देर में चेक करना है, तो वो मिस फायर होगा। 30 सेकंड में ज्यादातर फायर हो जाता है, अगर हैंग फायर हो तो मिस फायर क्यों होता है? मिस फायर होता है कि ये जो कैप है ये फटी नहीं, प्राइमर फटा नहीं। ये इसमें जो धमाका होता है छोटा सा, जिससे चिंगारी निकलती है और आगे बारूद में आग लगती है, ये फटा ही नहीं, तो ये मिस फायर गिना जाएगा। तो अब जैसे ये कारतूस मिस फायर हो चुका है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये परमानेंट मिस फायर हो चुका है। इसकी कोई गारंटी नहीं होती है। एक बार की बात बताता हूं, मैं लगातार मेरा मिस फायर होता रहा और मैं 5 बार उस ट्रिगर को दबाता रहा, बार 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 बार। 5वीं बार में वो कारतूस फायर हो गया। 5वीं अटेम्प्ट में जब फायरिंग पिन उससे लगा और वो फायर हो गया। तो इस मिस फायर का मतलब ये नहीं है कि इस कारतूस को आप गन में डालकर इसके साथ मजाक करें या किसी के साथ खेलें या किसी की तरफ इसको एम करके ट्रिगर दबा दें। ये कारतूस फायर हो सकता है, ये खतरनाक कारतूस है, इसको डिस्पोज करना पड़ेगा प्रॉपर ढंग से। इसका बिल्कुल काट पीट के अलग अलग करके, इसका बारूद वगैरह सब अलग करके इसको डिस्पोज करना पड़ेगा। अब हैंग फायर की बात करता हूं। हैंग फायर मेरे साथ एक बार हुआ है लाइफ में। काफी फायर किए हैं मैंने, लेकिन एक बार हैंग फायर हुआ है। और मेरे लिए वो नई बात थी, मुझे समझ क्या नहीं आई। वो कारतूस थोड़ी घटिया कंपनी का था, ये ऑर्डिनेंस का कारतूस है, वो किसी थोड़ी हल्की कंपनी का कारतूस था। जैसे ही मैंने फायर किया, तो आवाज आई ठश, कैप फटी, ठश चट की आवाज आई, एक चट।
और मैं सोचा ये क्या हुआ, और मेरा ध्यान जैसे ही ट्रिगर की तरफ गया, आगे एम से ट्रिगर की तरफ गया, तो उतने में फायर हो गया ठा, और निशाना चूकना ही था उस स्थिति में। लेकिन वो मेरे लिए नई बात थी कि ये क्या हुआ इस गन में, क्योंकि मेरे साथ कभी नहीं हुआ था ऐसा। तो उसमें प्राइमर फटता है पहले। कोई भी मिस फायर, हैंग फायर हो सकता है कुछ सेकंड्स के अंदर अंदर। उसमें क्या होगा कि फायरिंग पिन हिट किया, प्राइमर फटा, हल्का सा फटा, लेकिन आगे वाले बारूद को प्रॉपर आग नहीं लग सकी। किसी कारण से वो कारतूस थोड़ा खराब हो या कुछ भी हो सकता है, प्रॉपर उसमें आग नहीं लगी या धीरे धीरे आग लगी। और जब तक वो प्रेशर बना, उसमें कुछ सेकंड्स का टाइम लगता है, तो कुछ सेकंड में वो फायर हो जाता है। इसीलिए इसको गन को मिस फायर में उसी एम पे 30 सेकंड्स तक रखना पड़ता है, या फिर जमीन की तरफ करके सुरक्षित इसमें 30 सेकंड तक, क्योंकि 30 सेकंड के अंदर कोई भी हैंग फायर है वो निकल जाएगा गन से। तो ये था हैंग फायर। और एक तीसरी चीज एक और हो सकती है अगर फायर नहीं हो उसमें। अच्छा, हैंग फायर की एक बात और बताता हूं मैं। हैंग फायर में क्या होगा आपके, हैंग फायर में पहली आवाज हल्की आएगी, झटका नहीं लगेगा, मजल फ्लैश शुरू में नहीं आएगी। तो शुरू में झटका नहीं लगेगा, बाद में झटका लगेगा, जैसे कि चट ठा, जैसे चट ठा। तो ये खतरनाक होता है हैंग फायर। कई बार कारतूस निकालते निकालते अगर हैंग फायर है, आपने निकाला, कारतूस यहीं फट जाएगा और उससे चोट लग सकती है। और तीसरी एक और है स्क्विब लोड। किसी भी फायरिंग आर्म में ये हो सकता है स्क्विब लोड। उसमें क्या है कि कारतूस डाला हुआ है, फायर किया, प्राइमर फटा, हल्की आवाज हुई, लेकिन उसमें भी झटका नहीं लगेगा और मजल फ्लैश भी नहीं निकली उसमें। और जो इसके अंदर प्रोजेक्टाइल है, जो गोली है, वो हल्की आवाज हुई ठश, और वो बीच में ही अटक गई गोली। मतलब इतना प्रेशर नहीं बन सका कि वो प्रोजेक्टाइल को आगे फेंक सके। तो उस पोजीशन में भी थोड़ी सुरक्षा बरतनी है। वो प्रोजेक्टाइल कहीं भी अड़ सकता है जाकर, बुलेट कहीं भी रुक सकती है। तो उसको निकालने के लिए उसमें, क्योंकि वो गोली एक बार चल चुकी है, इतना बारूद नहीं था या कम बारूद था या बारूद खराब हो चुका था कि वो पूरा उसमें इग्निशन नहीं हुआ, तो वो बीच में ही लटक गया। जो उसका गोली है, प्रोजेक्टाइल है, तो वो आपके गन में अड़ जाएगा। खासकर राइफल में या पिस्टल में अड़ जाता है वो, जैसे तो यहां अड़ गया या कहीं भी अड़ गया, तो फिर उसको निकालने के लिए यहां से रॉड डालें बारीक कोई और उसको बाहर निकाल लें उससे। और अगर 12 गेज में मिसफायर होता है अंदर, पहले इसके सुना है मैंने कुछ लोगों से कि 12 गेज बर्ड शॉट का मिसफायर हुआ, कहते हैं हल्की सी आवाज हुई लेकिन गोली नहीं निकली। जब हमने इसको ऐसे किया तो सर करके जो भी पैलेट्स थे वो जमीन पर गिरे। मैंने सुना है, लेकिन मेरे साथ कभी ऐसा नहीं हुआ। तो स्क्विब लोड का केस मेरे साथ नहीं हुआ। तो 3 बातें बताई मैंने कि मिस फायर में कारतूस उठेगा नहीं पूरा, सिर्फ पर जो कैप है इसकी, इस पर निशान बनेगा। और जो स्क्विब लोड है उसमें इसके अंदर अड़ जाएगा वो जो भी प्रोजेक्टाइल है। और तीसरे में जो मैंने बताया उसमें फायर रुक के होगा, थोड़ी देर रुकेगा, पहले कैप फटेगी और फिर फायर होगा, तो उसको बोलते हैं हैंग फायर। और वो सबसे खतरनाक चीज है कि आपने किया, अभी हटा दी गन को, उतने फायर हो जाएगा ठा। इस गन की, कोई भी गन आप रखते हैं तो उसकी सेफ्टी की तरफ ध्यान रखना है आपने। तो ये आज का वीडियो था हमारा शॉर्ट गन की सेफ्टी के ऊपर। तो हम वीडियो बनाते रहेंगे। बड़े अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं आप लोग, कई प्रश्न पूछते हैं, कई कुछ ज्ञान मुझे आपसे भी सीखने को मिलता है। तो उसके लिए धन्यवाद। और हमारी वीडियो को लाइक करते रहें,